मौसम के कुछ बदलाव की वजह से सूखी खांसी और जुकाम लोगों को परेशान करने लगता है, जिसकी वजह से पेट और पसलियों में खांसते खांसते दर्द होने लगता है। ऐसे में अगर आप सूखी खांसी और जुकाम से परेशान हैं तो आइए आज हम आपको एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में बताएंगे जो आपकी खांसी और जुकाम को दूर करने में आपकी मदद करेगा। आइए इस प्रोडक्ट के बारे में जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो आज हम आपको बताने वाले हैं शरबत इक्सीर सवाल के बारे में। इसके बेनिफिट्स बताएंगे, इसकी प्रिकॉशंस बताएंगे और इसकी सजेशंस भी बताएंगे और इसका मार्केट प्राइस भी बताएंगे और साथ ही साथ हम इसका यूज़ करने का तरीका भी आपको बताएंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। शरबत इक्सीर सवाल एक पारंपरिक आयुर्वेदिक दवा है जिसका उपयोग आमतौर पर श्वसन संबंधी समस्याओं से जुड़े लक्षणों से राहत देने के लिए किया जाता है। दवा में सक्रिय तत्व श्वसन पथ की रक्षा करने में मदद करते हैं और अन्य सर्दी और अन्य श्वसन संबंधी समस्याओं के लक्षणों से राहत प्रदान करते हैं। इनमें सूखी और लगातार खांसी, सीने में जकड़न, सांस फूलना और गले में खराश शामिल है। अब इसके बेनिफिट्स भी जान लीजिए। इक्सीर सवाल का इस्तेमाल खांसी और नाक बहने जैसी समस्याओं के इलाज के लिए किया जाता है। यह गले में खराश को दूर करने में भी मदद करता है। यह दवा बलगम निकालने में प्रभावी मानी जाती है और इसका उपयोग सामान्य सर्दी, जुकाम और फेफड़ों की कमजोरी के लक्षणों को दूर करने के लिए भी किया जाता है। यह सूखी खांसी के इलाज में विशेष रूप से प्रभावी और नींद पैदा किए बिना अन्य कफ सिरप की तुलना में अधिक प्रभावी होती है। ये एक प्राकृतिक उपचार है जो खांसी और सर्दी पैदा करने वाले कीटाणुओं और विषाणुओं से लड़कर काम करता है। इनमें प्राकृतिक तत्व होते हैं जो श्वसन स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद होते हैं। यह आपकी सांस लेने और संपूर्ण श्वसन तंत्र के स्वास्थ्य को बेहतर बनाने में मदद करता है। यह अस्थमा के शुरुआती चरणों में भी फायदेमंद माना जाता है। अब इसकी प्रिकॉशंस भी जान लीजिए। यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि किसी भी दवा की तरह इक्सीर सवाल को बच्चों की पहुंच से बाहर संग्रहित किया जाना चाहिए। दवा को सूखी और ठंडी जगह पर रखने की सलाह दी जाती है। प्रत्येक उपयोग के बाद ढक्कन को कसकर बंद करना सुनिश्चित करें। दवा की प्रभावशीलता बनी रहे। हर्बल दवा की प्रभावशीलता कई कारकों पर निर्भर करती है। एक व्यक्ति के लिए उपयुक्त दवा अनिवार्य रूप से दूसरे व्यक्ति में समान परिणाम नहीं दे सकती। यदि लक्षणों में सुधार नहीं होता है तो डॉक्टर से परामर्श करें। यूजेस भी जान लीजिए। शरबत इक्सीर सवाल की अनुशंसित खुराक 20 ml दिन में 3 बार, जिसे आधा कप गुनगुने पानी के साथ लेना चाहिए। यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि यह खुराक व्यक्ति की स्थिति और स्वास्थ्य देखभाल व्यवसायी की सलाह के आधार पर भिन्न हो सकती है। जैसा कि हमेशा कोई भी दवा लेने से पहले एक योग्य स्वास्थ्य चिकित्सक से परामर्श करें और पैकेज पर या चिकित्सक द्वारा निर्देशों का पालन करना चाहिए। अब इसका मार्केट प्राइस भी जान लीजिए। इसका 500 वाला पैक 230 रुपये का है। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।